शहद का इस्तेमाल जिम वाले लड़कों के लिए बहुत मुफीद है। इसको आप रात गर्म दूध में डालकर पिएँ, जितनी पेन होगी बॉडी में ख़त्म हो जाएगी, आपको भरपूर एनर्जी मिलेगी, फ्रेश होके उठेंगे सुबह। तो मैंने भी छोटी मक्खी का शहद अपने दरख्तों पे से उतारा और बहुत मुश्किल से उतारा है। सर्दियों के मौसम में अक्सर गला ख़राब रहता है, नज़ला ज़ुकाम होता है। अर्ली मॉर्निंग गर्म पानी में डाल के पिएँ, उसके लिए बहुत मुफीद है। ये मोटापे को भी कम करता है, मोटापे को कम करने के लिए वो भी गर्म पानी में डालकर पिएँ। तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। आजकल तो वैसे हनी मैं नहीं समझता कि असल एक नंबर मिलता होगा। जो बंदे ने खुद उतारना है ना, वो ये